1.41k subscriber, and I'm making videos about dental content with my fellows, for my fellows. How many subscribers do you have now? 1.41k. Okay. Mohammed Hussain, would you like to tell us what are your three passions? Mohammed Hussain, okay, Mohammed Hussain, I think internet is not working. Iftikhar Bhai, would you like to tell us your three passions in life? Yeah, of course, why not, sure. First, my passion is to earn as other people like to, learn the different things in my life, and all the life is full of learning. And if you want to go for the earning, definitely you have to earn, learn first of all. So learning and earning, generating my income source, and after that, if I have sufficient funds, I have to do some welfare jobs in my society, and helping the people and promoting themselves. Like the donation is not like that I am giving the food them. The donation like that which Mr. Rehan, who is our mentor, is doing like that. He is promoting the people, and he is making the people capable to do their own job, to earn their own money, to increase the source. So this is the way, and this is my passion. So it's all about it. Thank you. All right. Yawar already said. Tariq, would you like to share? So can I ask one question here, if you don't mind all? Sure, let's give a chance to Tariq, let him speak, and then before we the last 5 or 10 minutes, we will allow you guys to for the QA. Tariq, can you hear me? Would you like to tell us what are your three passions in life? Hello, are you listening to me, sir? Hello. Yes, Tariq. Hello. Hello, are you listening to me, guys? Yes, go ahead, Tariq, go ahead. Okay. So actually, my passion is in first priority, I want to be a motivational speaker or a public speaking, because I know that I have some convincing power. And the second thing, which is, I think, a funny one, but I want to be an actor as well. When I was in university, I attend different events as well and perform in the video as well. And thirdly, I want to be a businessman. I have tried 2 times for business as well, but last time, unluckily, due to coronavirus, I stay stuck in there, and I have to close that as well. Okay. So you want to start the business again? Tariq,
If you get a chance in near future, would you like to start a business again? Yes, sir. Why not? I will try again and again. Because in my life, I didn't want to quit. I want to try again and again for that. I want to be a businessman future. What business would you like to do? I have different ideas. Recently, I was just started the import-export business. One of the Chinese client, I just done my agreement with them. And the plastic granule, I was exporting that as well. I would just export two container as well. But due to this pandemic situation, I would change my mind now. And I want to start some online business. I want a team with myself in the tailoring field. And I want to start online, something like online in my near future. All right. So Rahil has joined us. Hello and assalamu alaikum, Rahil. How are you? Sure. So Tariq, who is your favorite actor? Sir, my favorite actor is Imran Abbas. Okay, can you play a half a minute dialogue and pretend to be Irfan Abbas and do some acting for us? Why not, sir? I will try my best, but I have to remind some dialogue for me that like I need some reminder. It may be some famous dialogue I can speak for that. I don't know, you can choose any film dialogue which you like. You can choose Call Basanti or can I speak the Basanti in kutto ke samne mat aaj. Okay, let's do that. But do it with full passion so we believe you. Yes, so let's do that. ओके बसंती इस कुत्तों के सामने मत नाच वो खत्म हो गई एक्टिंग नहीं सर आई डिडंट रिमेम्बर डायलॉग इट नाउ बिकॉज़ आई वाज नॉट प्रिपेयर फॉर दैट क्वेश्चन इफ दैट आई डिडंट रिमेंबर एनी डायलॉग नाउ बट इफ दैट इज योर पैशन यू शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर योर पैशन एनी टाइम राइट. Let's try another one. So it's a live acting for you. It's a live acting chance. A lot of people is watching. You might be someone who is gonna contact you. You are right, sir. But I wasn't expecting that question, so that's why I didn't remember that. Did you get to be? Did you expect to be bored? Nobody expected anything, right? Life happens. Okay, I will help you out, Tariq. I am just sending you a famous dialogue from Imran Abbas drama. How about that? I cannot perform. However, I am just trying. I just found a famous dialogue of Imran Abbas from Google, and I just sent it to you over the message. Maybe you can try to read that out if you like. All right, Tariq, what would you do if you have 10 crore rupees in your bank account? Have you sent me on WhatsApp? I didn't send you 10 crore rupees on WhatsApp, no. Just I'm sir, just asking. If I have 10 crore rupees, I will. I'm waiting. Hello? Yes. What will you do if you have 10 crore rupees in your bank account? Beside four wives. Hello? Yes, I'm listening. Sir, if I have 10 crore rupees in my bank account, so I will. Hassan is having computer problem. Let's move to the next guy. Sir, I will immediately invest on the people. Yes, sir. I will immediately invest on the people who have some entrepreneur skill and ideas to increase my wealth and to create jobs in the market as well. Because you know, I love to be one of one. So how would you trust them? Who would you give money to? Okay, so I think his internet is not working right now. Okay, we will give a chance to Rahil. Hello and assalamu alaikum, Rahil. How are you?
I would love to ask the same question. So everybody who's watching, please write and comment. What would you do if you have $1 million or 15 crore rupees in your bank account? I would love to see the comments and answers. And all of you who are here also, I would love answers from you also. Yes, Rahil. I think I should start a show called 10 crore rupee show. What would you do if you had 10 crore in the bank? It'll be fun. Should I introduce you? Should I introduce myself? Yes, please. My name is Rahil Shah and I am from Bharwal district, Sargodha. I have recently completed my chemical engineering from Juite, and due to Corona, I have been stuck in my home for past 30 days. Before lockdown, I was in Lahore and I was preparing for my IELTS exam. But due to lockdown, I couldn't do so. And now I am looking for some online work in order to start my online career. And that's my introduction. Okay, so what are you doing nowadays? Nowadays, I am just searching for some online work, but I couldn't find some legit way of online. Where I have some scam, blah, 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 in order to get some basic knowledge about the legit way of earning online. And then I decided to start my online career as a virtual assistant, and that's why I'm here. Okay. Let's see if Tariq can. Tariq, can you hear me? Yes, sir, I'm hearing you. Okay. So, Rahil bhai, what are your three passions in life? My first passion is to run online from home, not going anywhere. And I have also a passion for playing cricket and helping others as a social work. I would like to help my family and friends in order to earn some online, in order to start their online career, and that's my passion. Okay. Okay, Tariq, you were telling us what will you do if you have 15 crore rupees? Yes, sir, I couldn't hear. If you have 15 crore, sure. If you have 15 crore rupees, what will you do with them? I would like to start my online earning career and start some business. If you have, I'm saying, like to help one second. I am saying, if you have 15 crore rupees in your bank account, what will you do? You cannot do a job again if you have 15 crore rupees. I would like to start my business and to help some others in earning online. Okay. Why do you have to wait till 15 crore rupees come to start teaching other people? Why don't you do it now, 30 minutes a day or an hour a day or a week, once a week? Can you do that? Okay. So Rahil, we have another class in Urdu. So I would recommend that you join that class. So the internet question. All right. So okay, if let's move to Iftikhar Saab. Iftikhar Saab, I think Iftikhar Bhai, would you like to tell us what will you do if you have 15 crore rupees?
If the car's internet is not working, I guess. Okay, Yaber, let's ask the same question with you. So, Hassan, I suggest that you select people who are very fluent in English, have good computers, good internet. Yeah, I have good. You can make more classes for other people who, you know, so that you can teach, others can teach them in the daytime. And also this class should be, you know, with Carla time. So whenever Carla is available, so that she's here and they have to speak English. That way. Is that okay? Yeah, sure. I would like to. I would like to get education from the best university of the world, because the medical studies is very much expensive. And if I will, Yavar, I will, mm-hmm. I will repeat the question again. I was asking you, what will you do if you have 15 crore rupees? Yeah. I'm answering the same questions. Okay, please go ahead. Yeah. And if I save from the education, so I travel the whole world. You can still travel the whole world. There is if you open maps.google.com from your mobile, or if you use Google Maps, wherever you go, just start adding the suggestions, just giving them the reviews, and the Google will start. Google, every year Google select couple of people from all over the countries, and they give a chance that people can travel and they don't have to pay their expenses. Everything will be funded by the Google. If you start using Google Maps and start adding reviews or pictures about the places, you might end up that the Google, someone from the Google will contact you and allow you to, or might be bear your expenses for the traveling. You know, I think you don't need to wait for the 15 crore rupees. All right, but thank you so much for your answer. I appreciate that. I have not idea about that. That's why. Okay. Thank you for the same question. The same question was asked in the Google form, and all, as well as on the WhatsApp Messenger, that what will you do if you have 15 crore rupees? So, if you have not thought about it, you should have start thinking about it, that what will you do. And might be possible that someone will come and see, let's do that. Let's say you said that you want to travel the world. Maybe you will find a job where you have to travel a lot of different countries, or maybe you can apply in the airline and then you can start traveling all over the world. All right, so let's talk with Mr. Samiullah Amir. Hello and assalamu alaikum, Samiullah Amir, how are you? Walaikum assalam, sir, I'm fine. Oh, what about you? I'm good, thank you so much for asking. Sami, can you introduce yourself, please? Yeah, sure. My name is Samiullah Amir, and I'm from Pakistan. I did my graduation, Bachelor of Technology, from Bahauddin Zakaria University, Multan. I have 4 years of experience, job experience. My job and experience expertise in MS Office, especially MS Excel and Word, data entry, documents controlling and management, and some type of other documentation work. Okay. And I'm interesting and finding a job of virtual assistant to enhance my earning and my skills as well. Okay. That's it, sir. What are your hobbies?
My hobby is to play badminton and photography and hunting. And hunting? Yes, fish hunting, actually. Fish hunting. Okay. Yeah. What are your three passions in life? First of all, I want to serve my country and serve my nation and to be helpful to needy person like Rehan Saab. How you would like to do that? You said you want to serve the country. I want to polish my skills first of all and then work for needy person and give them a platform to same like me, enhance their skills and promote the name of the country in goodwill. Okay. Just last question I wanted to ask. Sure. What's your passion in life, Samir? Sir, I told you that first my passion is online job hunting and to serve the nation and make a platform that you may seem like you that you made Rehan Saab. How are you following? Do you do anything for serving the country? Like, do you give any time for that? Like, sir, as I told you, I will polish my skills. But you have. I will enhance my skills. We have 70 million people who can't even who don't even know what you know. So why don't you help them? Starting like you know, there are so many people who need you. You don't need to polish even more. You can start now. Yes. That's why I joined this platform to start my passion. Can I expect you to give 1 hour a day for volunteering and doing something good for the planet? Your voice dropping, sir. I can't clearly hear you. Hassan, did you hear me? Can you repeat the question? So, sir is saying, can you dedicate 1 hour to help the people? Sure. Daily. I will do my best. Actually, I'm no, doing he's in asking. This case. I'm not he's asking, asking you to do your best. I'm just asking you to be available. Would you like to donate 1 hour of your day, every single day? Doesn't matter your best or not best. You don't have to sleep. You just have to be available for 1 hour a day to do something good. Would you be available for 1 hour a day to do something good? Yes, for example, I am. You can teach them Punjabi, Urdu, English. How to wear glasses, how to comb your hair, not everything, anything, doesn't matter. Yes, I am willing, sir. And I am doing the same nowadays. I have a friend, he working in an NGO, it's called IBSMT, and we are delivering the ration to needy persons nowadays. How long can you donate? For how long would you give needy people? There are 70 million needy people. For how long can we give them free food? Sorry, I can't get you, sir. The voice dropping is. Asim, can you ask him? So, sir is asking, how long can you provide or deliver ration to 70 million people? Or whatever the amount you are doing now, quantity of people. We're not doing to
delivered the ration to 70 million, we make a list nowadays of needy persons in our area. And so how many more days you can deliver, or you can do the same thing? For how many more days you can deliver the grocery to them? Maximum days, sir, as much as I can. Okay. Yes, sir. All right. So I think about it, that, you know, if you give them some skills so that they can work from home and they make some money, then you don't have to, they become your partners and then not somebody who rely on you. You can think of things which they can do from home and you can make money from that. We have a class going on right now, how you can start a factory from home, and that factory can be for making tomato powder, for example. That factory is about making cheese. That factory is about making things from home, which they can even do now while there is a lockdown. So think of helping them start their business so that you don't have to help them forever. Teach them how to fish. Don't give them fish every day. Otherwise, they will not work. They will stop working if you keep giving them fish every day, right? Right, sir. Right, sir. So what will you do if you have 10 crore in your bank account? How much, sir? 15? Or 50? Okay, 50 crore, 100 crore. What will you do if you have 100 crore in your bank account? 15 crore. I suppose 15 crore. I was giving you 100 crore. You don't want. It's fine. I will spend 5 crores in a business, in my business. And the other five, sir, I would like to start auto parts business. I will spend them in auto. 5 crore. What would you do? You buy a building, you buy a shop, you will buy the hardware. What would you do with the 5 crore? As I told you, sir, first 5 crores, I will invest them in my business, and the second 5 crores. I think it'll be easy for him to understand and also. ठीक है समी आपको मैं उर्दू वाली क्लास में डाल दूँगा. No worries. Right, sir. उसमें आपकी इंटरनेट ठीक चलेगा. आवाज भी सही आ रही है. जैसे अभी सही आ रही है बिल्कुल. I think there is a network problem, sir. I can't get you clearly. In online job. Sorry. You have to make sure you have good internet, decent internet. ऐसी जगह बैठे हो वहाँ पे इंटरनेट सही आ रहा हो. अब ये तो हम लोग नहीं ठीक कर सकते. Right, sir. ठीक है, no problem. Good job. But make a business plan. Imagine tomorrow you have a lottery. I think you will lose your 5 crore. अगर आपके पास कल 5 crore आ भी गए ना, आप दुकान खोले जाएंगे तो नुकसान करोगे. ऐसा कोई भी बिजनेस जो हमको नहीं आता हो हम करते हैं तो हमारा नुकसान हो जाता है. तो आप बजाय इसके के इंतज़ार करेंगे 5 crore कब आएंगे, आप अपना बिजनेस प्लान शुरू कर दें, दराज पे दुकान बना लें और माल बेचना शुरू कर दें. दराज पे माल बेचने के लिए आपको 50 crore नहीं चाहिए, 5 crore नहीं चाहिए, बल्कि 5,000 रुपये चाहिए. वहाँ पर तो सिर्फ तस्वीर लगानी होती है. माल आप बाद में ख़रीदते हैं, तस्वीर पहले लगाते हैं. जब ऑर्डर आ जाता है तो आप खरीद आगे भेज दीजिएगा. तो आप अभी दुकान खोल रहे हैं, किसी का इंतज़ार क्यों कर रहे हैं कि 5 crore आएंगे फिर मैं दुकान खरीदूँगा. सारे लोग की दुकानें बंद पड़ी हैं, जिस जिनकी 5 करोड़ की दुकान है सब बंद करके बैठे. तो आप ऑनलाइन दुकान अगर खुली हुई होती है तो आपकी दुकान खुल रही चल रही होती, तो आप बड़ा अच्छा आप ऑनलाइन दुकान खोल डालें. होल सेलर्स को इंटरनेट पर ढूंढें, उनको पकड़ें कि आप मुझे गोदाम से माल डिलीवर कर देंगे, तो कहेंगे डिलीवर कर देंगे. उनको बेचारों को ऑनलाइन बेचना तो आता नहीं, आप ऑनलाइन बेचना शुरू कर दें. कोरियर को कहें वहाँ जाओ, वहाँ से उठाओ, वहाँ से डिलीवर कर दो. घर में बैठे बैठे आप दुकान स्टार्ट हो जाएगी, 5 करोड़ मुझे भिजवा देगा. Right, sir. That's a good idea, sir. Thank you very much. You're welcome. जी अगला कौन है? इफ्तिखार भाई, would you like to answer the same question? Yeah, I have given in the write down the message to Sarhan that
I have any amount of money in the bank, I will invest more money to in smaller parts, not 100%, like 20% part, and generate more money and utilize the money, and as well as I have to eat some food and like this, and the other extra money I will be investing and donating to the people for the welfare, not donation like that the Sami telling me now that we to you do the work like Sir Rehan, that the people can learn and their own skill through their own skill. So this is my idea to the money for that. I don't know, am I right or wrong? So I don't understand what you said, Iftikhar. I'm sorry. I would like to suggest you to join Carla's class, which is at 9:45, and that way you can improve your English quality and understanding and comprehension quality, and you can also ask to interview her if you want. But if you don't speak English fluently, it will be very hard to work with you for anyone who speaks English as a first language, because they will not repeat what they said again and again. And you should start watching TV, start watching Friends as show. And there's a tutorial in the group now available on YouTube, which has 20 guidelines to become a VA, a virtual assistant. We will go through that class also. And I suggest you join the English, instead of English class, you join the Urdu class. Your English is fine, but the comprehension takes time. I mean, if I speak slowly, you will understand better, but I will have problem in explaining to you what you want. So I will be reducing my own productivity just by talking to you. I would rather hire somebody who I pay more and can understand. He can understand or she can understand me better. Right. So there's nothing wrong. If language is something which allows us to comprehend things, and we can just improve it. My schooling is only till metric, but I learn my English by watching a lot of CNN. So if you can watch a lot of TV or a lot of English movies or English dramas, your English comprehension will increase, and that way you will be able to work as a better assistant. If you don't understand half of the time what I'm saying, then you will not be able to perform. You will do mistakes, and people don't want to work with people who make mistakes. Right. All right, who's next? I send your call. I might leave soon. Should I add the Yawar and Tariq again? They were having some internet problem. Sure. He can act for us, and then we can also join the. I cannot hear you. Probably. I said maybe he can join the acting class with Majid online. Majid, okay. I will introduce Tariq with him. Okay. So should Tariq, we end this session? You can have Tariq do his acting if you like. Okay, let's see if Tariq internet is working. Again and again. Okay, hello, Tariq. So Tariq, let's now. Yes. I'm really sorry for interrupting again and again, and network problem in Peshawar. So I'm really sorry about that. That's one thing which we cannot do. We cannot stop. We cannot do anything to fix it. So that's not right. I don't know why there's a lot of distortion. Okay. Okay, Tariq, I think your hand free is not working right now because there is a lot of distortion was coming out. So we will end up this session for today's, and we will come back tomorrow
and we might add you guys in different groups. So you can, for example, I will introduce Tariq with the other guy, Majid. If the guys, you can search Carlo on Facebook and you can go through his her wall and see what time she is doing the shows and everything. And you can request her that you would like to add in a class. And Sami, for you as well, I she is coming on 9:45. Okay. Sorry, she's coming in 95. Nine. Sami, she is coming on 9 from Monday to Thursday. Okay, you can come in the class. Pakistan time 9:45. 9:45. I have joined already. You can come and join. Yeah, 9:45 Pakistan time. Okay, from Monday to Thursday. All right. Okay, thank did you got so it? Okay. Okay, thank you. Kindly mention this timing in the group, please. जी 9:45 पे रात में कार्ड आएंगी. आप अगर उनका शो ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर लीजिए. Right. चलो, thank you so very much, guys. You joined the session. We will come back tomorrow, and we will add. We will discuss the other topics. So, right. See you tomorrow, guys. Thank you so much again. So can we ask that what time is right for this program? Sorry, can we ask that what program time you fix for this program? Same time today we come. We will announce it in the group. And we were basically, this English class has to be taken. This course was supposed to be taught by Carla, and we were trying to start it so we can pre-decide the time. This the class will again be at 10 p.m. There will be other classes also. So there are 3-4 teachers, and we're trying to sort out who's going to teach who. So I apologize that we don't have a fixed time available to me right now. We're trying to do it as soon as possible. Iqbal Trainer is in the group as admin. You can ping him, and I understand if Sakhar Bhai, you have a lot of anxiety. I requested you also yesterday that do some meditation training. That will really help you. And I understand that it's a hodgepodge right now. But we really don't know how to do it faster than what we're already trying. We're trying to manage 25 different people who are working from home. A lot of things are happening. So I apologize for that. Timing. Essen, what time? Essen will announce it tomorrow, today in the group for the English class. And Essen, do you want to teach in Urdu or do you want to teach in English? I prefer to do in English because the course and the things which we discuss, it will more, we might need more people who can speak English. I think for the Urdu, Iqbal and the other guys can easily do that. Or I might need to do these classes more to find out the 10 people who can speak and understand best English. Right, I understand. So go ahead and start doing some more classes if you want, and the selection and then sorting out, and then based on what you got today, you can reduce the students from your classroom, select, and then there are more applicants today. There are like 70 more applications. You can pick them up and then take them to your classroom. All right. I just joined everyone. Please, Saryan, just give me the answer. Just give me the answer, please, what I write there in the text, if you can read. मैंने आपसे पूछा था कि टुडे मेरा एक्सपीरियंस हुआ कि एक सुबह फर्स्ट टाइम स्टीम यार्ड पे मेरे साथ एक
मोहतरमा आई लाहौर से और उन्होंने पूरा इंटरव्यू रिकॉर्ड करा दिया जो कि मेरे फेसबुक पे मौजूद है, मगर मैंने उसको लिमिटेड कर दिया टू मी ओनली और उसको शेयर नहीं किया। उन्होंने एंड पे एक्सक्यूज कर दिया कि मुझे इसको शेयर नहीं करवाना है और मुझे इसका नहीं पता था कि ये लाइव है। तो मैंने कहा आपको ये चीजें सारी शुरू में ग्रुप्स में पता चल रही हैं। सो बेसिकली शी इज टीचर, शी इज इन द वेल एंड शी वाज थिंकिंग दैट शी विल गिव शी विल कम टू द इंटरव्यू एंड देन शी विल एबल टू गेट द जॉब। So I tell him very clear that this is not the way. So you have to learn from the video, and if you not allow, I will not share. So I ask you. Class ना ले आप, मुझे आप उर्दू में बता दें कि problem क्या है? प्रॉब्लम ये है कि उसने मुझे बाद में बोला कि मेरी जो वीडियो है वो लाइव नहीं जानी चाहिए, तो मैंने उसको स्टॉप कर दिया। तो मैंने क्वेश्चन आपसे ये पूछा है कि अगर कोई बंदा इस तरह से या कोई बंदी कहे कि मुझे तो लाइव नहीं जाना, मेरा इंटरव्यू अगर आप करना चाहते हैं तो उसको लाइव नहीं करना, तो उसका करना है या उसको पार्टिसिपेशन में लाना है या नहीं लाना, ये चीज पूछनी थी मैंने आपसे। आपकी जिंदगी है, आपका इंटरव्यू जो दिल करे करे, मैं कौन हूं तो बता देता हूं। आप अपने प्रोफाइल से जाके जो कुछ करना चाहते हैं करें, अगर वो मना करता है या मना करती है बाद में तो आप डिलीट कर दें। मेरे पास ऐसे लोग हैं जो एक साल बाद मुझे मैसेज करके करते हैं इंटरव्यू डिलीट कर दें। तो हर तरह के लोग होते हैं और दुनिया इसी का नाम है, हमें डील करना पड़ता है। ओके राइट, हमारी हमारे तो जो ट्रेनिंग है नहीं, लेकिन उसमें तो हमने आपको बोला कि आपने सबका करना है, अगर वो मना करती है तो ना करें, जो राजी होता है उसको करें, कंसेंट बहुत। अभी तो फिर उसका सलूशन यही है कि इन द स्टार्ट सेशंस में बता दिया जाए क्लियरली कि यू विल बी गो लाइव, कि आपको इसमें लाइव जाना है, तो उसको अगर इतराज हो तो उसको ना करें, बस यही हो सकता है मेरे ख्याल में। आई थिंक थैंक यू फॉर दैट, इट्स ओके। आप प्रैक्टिस ज्यादा करें, आप बहुत एनर्जी है, उस एनर्जी को चैनलाइज कर लें। दरिया आता है ना, बहुत तेज दरिया आता है, तो उस पे ज्यादा बिजली बनती है, तो आप अगर उसको चैनलाइज कर लेंगे तो बहुत ज्यादा मेगावाट बिजली पैदा होगी। आप वो दरियाए स्वात हैं, लहरें मारता हुआ तो दुआ करें उसको, वो दरियाए सिंध में पहुंचते पहुंचते वैसे हल्का हो जाता है। तो आप चैनलाइज करें, ज्यादा काम करें, आपने लेके जा रहे हैं अब आप, आप सारी क्लासों में ज्वाइन कर लीजिए, हर क्लास आपके साथ है इंशाल्लाह, और अल्लाह ताला शोर का ख्याल करें, इंटरनेट का ख्याल करें कि आवाज़ की क्वालिटी अच्छी नहीं जाएगी आपकी, या आपके पीछे से शोर आ रहा होगा तो हम क्लास से निकाल देंगे आपको, हमारे लिए प्रॉब्लम होगी, सब डिस्टर्ब होंगे। जी बिल्कुल ठीक, नो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम, आई विल डू दैट। तो बहुत अच्छी हो रही है, ठीक है सर। मेरे माइक का प्रॉब्लम है, मैं आपको कल बताऊंगा। माइक से कमरे में और लोग नहीं आ सकते, सॉरी, आपके कमरे में और लोग हैं जिनकी बातों की आवाजें हमें आ रही। फैमिली काउंसिल, अगर आप समझा दो ऐसे। जी जी, आप नेक्स्ट टाइम नहीं आएंगी, मुझे समझ आ गया है। मेरा जो माइक केबल इसमें लगी हुई लैपटॉप में, उसमें माइक वाली पिन में प्रॉब्लम है, तो मैंने उसको ओपन रखा हुआ है, अदरवाइज टुमारो आई विल मैनेज इट, नो प्रॉब्लम। इस वजह से आपको आवाजें आ रही हैं, सॉरी फॉर दैट। सो बाहर हम नहीं जा सकते, रूम्स में है, मैं यूएई में हूँ, तो आपको बाहर परमिट लेके जाना पड़ता है, बड़ी प्रॉब्लम है, इस तरह की शॉप्स भी नहीं खुली हुई, वो क्लोज है। रूम में कितने लोग हैं? फाइन इतना भरने की बजाय हम क्या कर सकते, आपके रूम में और कितने लोग हैं? पीपल, वो भी बातें कर रहे हैं जी, मेरे अलावा तीन है, वो लोग जी भी अभी बातें वो फोन पे बात कर रहे हैं, एक तो भाई वैसे लेट तो जी, उन्हीं की आवाज आ रही है, आपको आवाज आ रही है, इंशाल्लाह मैं इसको, उन्हीं की आवाज आ रही है। जी जी जी, मैं इसको कल मैनेज कर लूंगा, नहीं तो मैं मोबाइल से लाइव आऊंगा, तो आप उनको भी क्लास में डाल दें, वो भी बिजी हो जाएंगे, वो भी वेले बैठे हैं, फारिग बैठे हैं, उनको भी क्लास में डाल दें, उनको भी कुछ सीख लेंगे। मैंने तो बोला है सर, जो आप इसमें पिक करता है, एवरीवन इज नॉट द सेम पर्सन, मतलब हर बंदा एक जैसा नहीं है, तो आप कैसे उसको, आई एम ट्राइंग कि मतलब हर बंदा इसको ले, तो वो तो हर किसी की अपनी मर्जी है, मैं आपको रास्ता दिखा रहे हैं, कोई बात नहीं। आपकी जो क्लासमेट्स होंगी, दूसरी जो खवातीन क्लासमेट्स होंगी,
उनको उनके नंबर दे दें, वो उनका इंटरव्यू कर लेंगी, वो राजी कर लेंगे उनको, आप फिक्र नहीं करें। आप खवातीन को उनके नंबर दे दें, वो सारे राजी हो जाएंगे इंटरव्यू देने के, सेट हो जाएंगे। ठीक है, सही सही, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, मगर वो फिर लर्न करके इससे या फिर वो किसी और काम में ना पड़ जाए। जब भी आप किसी से बात करते हैं, पब्लिकली बात करते हैं, पब्लिकली कर रहे हैं ना, किसी और काम पे कैसे करेंगे, कोई गड़बड़ क्या करेंगे। एक एक खातून है, वो ट्रेनिंग ले रही है, आपको मालूम है कि आपने उसको पब्लिकली कोई बदतमीजी करेगा तो वो खुद ही अपनी बेइज्जती कराएगा, डेली रिकॉर्ड हो जाएगी, सारी कुछ पब्लिकली है तो क्या बदतमीजी करेगा। एक दूसरा, जब वो इंटरेक्शन करेगा, बातें करेगा, तो बहुत सारी उसके अंदर से जो उसके जो एंग्जाइटी है वो कम होगी, परेशानी कम होगी। दुबई में तो वैसे भी जो रूम्स में मर्द रहते हैं वो वैसे ही परेशान ज़्यादा होते हैं, तो उनके, और आप लोग को अगर सबको दरबों में बंद कर दिया वापस गवर्नमेंट ने, तो आप लोग तो बहुत परेशान होंगे, ज़्यादा ही परेशान होंगे। बाहर भी नहीं जा सकते, चाय पीने भी नहीं जा सकते, नॉर्मली छुट्टी वाले दिन सब बाहर निकल जाते हैं क्योंकि कमरे में शोर होता है, तो लोग सिर्फ सोने के लिए आते हैं, थक के चूरा हो जाते हैं। तो दुबई के लिए आप हमारी मदद करें, लेबर कैंप्स में जाएँ, उनको कॉन्टैक्ट करें, मैं आपको दो चार नंबर देता हूँ, उनसे कहें भाई जितने भी ड्राइवर फारे गए हैं, जितने भी लेबर फारे गए, सबको इस धंधे पे लगा दें कि चलो भाई तू यही सीख ले यार, कुछ नहीं, चाहे पाकिस्तान आके करोगे, कॉन्फिडेंस तो आएगा ना, कॉन्फिडेंस आएगा, करेज आएगा, डायरेक्शन मिलेगी। आज आपके सामने मैंने दो तीन लोगों को डिफरेंट बातें की, तो उनको सोचने का एक जाविया मिलेगा, मुख्तलिफ लोगों से मिलेंगे। अगर एक आदमी 2000 दिरहम वाला है, 3000 दिरहम वाला है, और वो अच्छे लोगों से बात करेगा, तो उसको एक डायरेक्शन नया मिलेगा, और उस डायरेक्शन को इस्तेमाल करके वो अच्छी जगह निकल जाएगा। उसको गाइड करने वाला कोई नहीं है, यहाँ पे गाइड करने वाले लोग मिल जाएंगे, और वो इंटरव्यू देने के बहाने वो आराम से बात कर, लड़कियों को इंटरव्यू देने के लिए तो फौरन राजी हो जाएंगे। तो आप अगर अपने क्लासरूम में क्लासमेट जो आपके रूममेट है उनसे शुरू करें, और आगे भी आप उनको एडवाइस कर सकते हैं, क्योंकि दुबई में बहुत क्राइसिस आने वाला है, सबको मालूम है कि दुबई का तो अल्लाह ही हाफिज़ है, अब क्या होगा, और लाखों लोग अपनी नौकरियां से गंवाएंगे, उन लोगों का क्या होगा, वो तो सब वापस जाएंगे। तो जब तक वो वापस आते हैं, वहां पे बंद पड़े हुए हैं, उस बंद के दौरान में वो कुछ कुछ सीख लें। मुझे अंदाजा हो गया कि आप अंदाजा हो गया कि दुबई में जो है वो स्वात के वो बने हुए हैं, आपकी जो समंदर है वहां पे स्वात वाला है, दरिया जो है स्वात बना हुआ है, क्योंकि वहां पे लोगों के पास जो है ना एनर्जी ज्यादा होती है, फारिग बैठे हुए हैं तो चैलेंजेस ज्यादा होते हैं। तो यहाँ पे तो घर वाले होते हैं ना, एनर्जी खत्म हो जाती है, वहां तो घर वाला नहीं है, फोकस्ड होता है आदमी। मैं तो अभी विजिट पे आया था 19 फरवरी को, और इधर गया हूँ, अब क्या कर सकते हैं, बैठे हुए हैं और रूम में लॉक है, इवन नीचे सैलून भी बंद हो गए हैं। आप ये भी सोच रहे हैं कि इसको कौन कटाएगा, मैं भी कुछ दिनों के बाद शक्लें ऐसी हो जाएंगी कि कुछ समझ नहीं आ रही, अभी देखते हैं इंशाल्लाह। नाइक की सर्विस शुरू कर दें सर, वो कैसे शुरू कर दें, रूम में शुरू कर दें, यूट्यूब पे, ये भी अच्छा है, शुरू हो जाए। हाँ ठीक है, अच्छा आइडिया है, मगर इधर ज्यादा लोग बलाश वाले हैं जो फ्री में, नहीं तो आप फ्री में है तो वो अपने खुद काट लें उनको, आप यूट्यूब की वीडियो भेज देंगे ना भाई, वीडियो फ्री है, काटने के पैसे यही बोला मैंने उनको, सही है, ठीक है, ओके। बस ये ध्यान कीजिएगा कि आप ग्लव्स पहने हो, अपना ख्याल करें, ये ना हो कि किसी एक को लग गया कोरोना तो सबको आप बांटते फिर रहे बाल के बहाने, कोरोना ले लो भाई, कोरोना 5 दिन में नहीं। एक्चुअली मैं लास्ट मंथ पब्लिक प्लेस पे था, ज्यादा गैदरिंग थी वहाँ पर दुबई में, तो मैं वहाँ से चेंज कर गया, मैं भी इधर अलकुसैस है उसमें एरिया में हूँ, यहाँ पे हम बहुत कम लोग हैं रूम में, वहाँ तो 8-8 लोग थे, बहुत मसला था, यहाँ पे 3-4 पीपल है, इजी है और कम्फर्टेबल है थोड़ा, तो अवॉइड करते हैं नीचे जाने से, परमिट लेके जाना पड़ता है, यहाँ तो सिस्टम है, मैं तो पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी बोलूंगा कि वो भी कोई परमिट की ऐप बना दे, अदरवाइज लोग वहाँ पे नहीं समझ रहे, यहाँ पे तो बड़े बड़े फाइन है, आप मतलब उनको फॉलो करना पड़ता है और वो बात भी नहीं सुनते, आपको पता है, आप मर्जी है, जो भी आपके साथ मिलकर बनाना चाहेगा, बहुत सारे लोग वॉलंटियर करना चाहते हैं, जैसे अभी आप आज रमेश ने मेरा इंटरव्यू किया था, तो मैं इसी तरह किसी पार्टिसिपेंट को लेता हूं और कल मैं इस पे वीडियो बनाऊंगा, उन्होंने मुझे क्वेश्चन भी किया था आज कि हाउ वी कैन डिजिटल पाकिस्तान, तो उसके अंदर इसको ऐड कर
देंगे, नो प्रॉब्लम। चलिए थैंक यू। ठीक है, आपके टाइम का शुक्रिया, आपने बहुत ज्यादा टाइम दिया और आपका कीमती टाइम है हम लोगों से ज्यादा। सेम हियर सर, इट्स एन ऑनर टू बी विद यू सर। बट तमीम भाई, आपने एक घंटा रोज देना है, जो भी लोग हमारी बात सुन रहे हैं और सीखना चाहते हैं साथ में, अगर एक घंटा, अगर मुझे 12 लोग मिल गए वॉलंटियर करने वाले, तो मैं खुद पढ़ाना शुरू कर दूंगा कि एक घंटे में आप पूरी दुनिया कैसे बदल सकते। लेकिन एक घंटा 3 साल तक, जिस तरह से आपने 4 साल का बैचलर करा था, रोजाना 5-5, 8-8 घंटे, अगर आप रोजाना 1 घंटा देते हैं अपने पाकिस्तान को ऑनलाइन आके इस तरीके से, तो मैं आपको पाकिस्तान को बदलाना सिखा दूंगा, आप भी बदल जाएंगे, पाकिस्तान भी बदल जाएगा। 3 साल लगेंगे, 1000 इंटरव्यूज होंगे, 1000 दफा आप लाइव आएंगे, 1000 लोगों से बात करेंगे, 1000 दिन के बाद आप एक डिफरेंट इंसान होंगे और आपका पूरा मुआशरा बदलना शुरू हो जाएगा। लेकिन रोजाना लोगों को खिलाने से पाकिस्तान को नुकसान ही होगा, तकलीफ होगी। एक्चुअली लॉन्ग टर्म भी सोचना चाहिए, ठीक है हम खाना खिला रहे हैं। Exactly. एक ऐसी औरत है जो काम नहीं कर सकती, बूढ़ी है, बच्चा है, जायज है, समझ आता है। लेकिन अगर एक एक औरत है, नौजवान है, ताकत है, 2 घंटे रोज स्पेयर कर सकती है, 4 घंटे स्पेयर कर सकती है, तो हम उसको क्या काम सिखाएं कि वो काम कर ले। तो उसकी रोजाना हम क्लास ले रहे हैं, सिखा रहे हैं, उसमें आ जाए आप, उनको भी डालें, आपको उनको उन तक बात नहीं पहुंची, उनको ये बात नहीं मालूम कि मैं घर से क्या कर सकता, तो वो हम सिखा देंगे आपको, आप आ जाए क्लास ज्वाइन कर लें। एक्चुअली सर, ये काफी बैकवर्ड इलाका है, यहाँ तो लोगों के पास मोबाइल, सिंपल मोबाइल ही, छोटे मोबाइल ही नहीं है, फेसबुक तो दूर की बात है सर। कोई बात नहीं, बैकवर्ड इलाका है, आप तो है ना वहाँ पे, स्ट्रीम यार्ड पे आके ना सीखे, आप सीख लें, आप सिखा दें उनको कि जी मैं आपको काम सिखा देता हूँ। दैट्स मैटर सर, आप सिखा दें, लेकिन जहां तक पहुंच सकते हैं वहां तक तो पहुंचे, राइट। और जहां तक आई विल डू माय बेस्ट। अच्छा ये बताइए, बैकवर्ड इलाके में शादी के लिए पैसे निकल आते हैं? आजकल तो शादी हुई भी नहीं हो रही सर। चलो शादी खुल जाती है तो 50,000 रुपए 25,000 रुपए निकल आते हैं ना, या नहीं निकलते? कर लेते हैं लोग, कर लेते हैं ना। तो जिस दिन उनको पता चल गया कि मैं 6,000 का मोबाइल लेके 50,000 रुपये कमा सकता हूँ, वो 6,000 का मोबाइल भी खरीद लें। अब उनको पता नहीं है कि वो 6,000 के मोबाइल का फ़ायदा क्या है, इसलिए वो नहीं खरीदते। आपका काम है कि उनको बताएं कि भाई अगर आपने स्मार्टफोन, एजुकेशन नहीं, एजुकेशन को कोई नहीं करना चाहता, अगर एजुकेशन करना चाहते हो तो पढ़ते ही बता दें। आपने उनका मोबाइल को फ़ायदा बताना है कि आप मोबाइल से क्या क्या फ़ायदे ले सकते हैं, आप सोचें कि किसको क्या फायदा लेना है। पहले उनसे, जिस तरह मैंने आपसे सवाल किया, ऐसा कोई भी काम जो आपका पैशन हो, पैशन वो काम होता है जिससे आपको सुरूर मिलता हो, सुरूर, मजा आ रहा हो, हाँ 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 मजा आ रहा है भी मुझे कुछ काम करने, और आपको पैसे की जरूरत ना हो, क्योंकि वो सुरूर आपका पैसा है। तो ऐसा कोई भी काम, जैसे गप्पे लगाना हमारी कौम का कौमी मशगला है, कौमी गेम है गप्पे लगाना, तो गप्पे लगाते हैं हम लोग 2-2 घंटे, होर तो ना हो जी की हो रहा है, उसी में निकाल देते हैं 4-4 घंटे निकल जाते हैं। तो ये पैशन है ना, ये ये शौक है, तो शौक का कोई मोल नहीं होता है। तो उसी तरह से शौक ढूंढें और उस शौक से पैसे कमाना सिखाना है हमें। तो आप जाके ये सोचें कि भाई जो शौक है वो क्या शौक है, गप्पे लगाना शौक है तो इंटरव्यूअर बन जाओ, आ जाओ जी होर सुनाओ जी, अगर उसको फ़ायदा सिखा दिया आपने तो वो सीख लेगा और वो मोबाइल भी खरीद लेगा, लैपटॉप भी खरीद लेगा, इंटरनेट भी खरीद लेगा, सब कुछ खरीद लेगा। शर्त यह है कि आप उसको फायदा बता दें। अब मिसाल कीजिए, आपका इलाका बहुत बैकवर्ड है, कुछ नहीं है उस बेचारे के पास, लेकिन अगर उसको पता चल जाए कि मैं आप मुझे आप 40,000 रुपये दे दें, मैं आपको दुबई भिजवा दूँ, वो उधार मांग के ले आएगा पैसे, हाथ पैर मनते करेगा, हाथ जोड़ेगा, मुझे पैसे दे दो, मैंने दुबई जाना है। इसी तरह से, इसलिए क्योंकि वो समझता है दुबई जाके उसकी लॉटरी निकल आएगी, इसी तरह से अगर आप कंप्यूटर और फेसबुक की ताकत समझा दें कि क्या होती है, तो वो क्या करेगा, वो मनते करेगा, हाथ जोड़ेगा, बालियां बेचेगा, चूड़ियां बेचेगा, वो किसी तरह से स्मार्टफोन लैपटॉप खरीद लेगा, बस उसकी लॉटरी निकल आएगी। ये पता नहीं है आम आदमी को, इसलिए वो नहीं खरीदता। अगर आपको पता चल गया कि आप उसको ये बता दें, भाई इसमें ऐसे पैसे कमाता हूँ, वेरी सिंपल, यूट्यूब पे वीडियो डालता हूँ, 15,000 रुपये 20,000 रुपये महीने के घर बैठे आ जाते हैं, ऐश हो गए। वो कौन पागल है जो नहीं करेगा,
को पता नहीं है ना कि कैसे होता है, उसको पता भी नहीं है और यकीन भी नहीं है, दो चीजें होती है। पहले पता हो और यकीन आता है बार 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 करने से, एक दफा किसी को बताने से यकीन, बार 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 बताते रहेंगे तो यकीन आ जाएगा। राइट सर, ठीक हो गया। अभी आपको राइट सर का यकीन नहीं आया, अभी आपको पता हुआ है, अभी जब मैं आपसे रोज कहता रहूं तो आपको यकीन हो जाएगा। इंशाल्लाह सर बेहतर होगा, खुश रहिए। अच्छा भाई, मैं तो शुक्रिया, ओके सर, आप सबका बहुत शुक्रिया, आप लोगों की हिम्मत अफजाई का बहुत शुक्रिया। ये पूरा प्रोजेक्ट इस आप जैसे लोगों की वजह से बना है। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस पूरे प्रोजेक्ट में, क्योंकि मुझे 6,500 लोग जमा हो गए हैं एक हफ्ते के अंदर, जो कहते हैं जी हम काम करने को तैयार हैं। एम्प्लॉयर का सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है उसको अच्छे एम्प्लॉयज़ नहीं मिलते, और एम्प्लॉयज को प्रॉब्लम होता है तो उसको अच्छे एम्प्लॉयर नहीं मिलते। तो हम अगर एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर का स्पीड चेंज कर दें, यानी जल्दी जल्दी आपको एम्प्लॉयर मिल जाए और जल्दी, तो फ्रिक्शन कम हो जाएगी। और कि मैं इस तरह के प्लेटफॉर्म बना लूं कि हम 5 मिनट में एम्प्लॉय तलाश कर लें, 3 मिनट में एम्प्लॉय तलाश कर लें, और एम्प्लॉयर जो है, एम्प्लॉय जो है नौकरी करने वाला, उसको भी 25 लोग मिल जाएं, 50 लोग मिल जाएं, जो ठक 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 करें, वो चूज़ करें और मुझे इसके लिए काम करना है, ये मुझे अच्छा लग रहा है, मैंने इसके लिए काम करना, तो पूरा गेम चेंज हो जाएगा और लोगों को बहुत जल्दी जल्दी जॉब्स भी मिल जाएंगी, बहुत जल्दी जल्दी लोग खुश रहेंगे, ये मेरा ख्याल है। तो मैं इसके लिए कोशिश कर रहा हूँ। आप सब लोगों का शुक्रिया कि आप इतनी ज़्यादा इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, आप जो कुछ सीखते जाएं आगे सिखाते जाएं, चेन बनाते जाएं, और ये सब कुछ YouTube पे पढ़ा हुआ है, Facebook पे पढ़ा हुआ है, उसको इस्तेमाल करें और जितना कुछ आता जाए आगे सिखाते हैं। ये ना सोचें कि मैं पहले कोई 10 करोड़ रुपए आ जाएंगे तो करूँगा, आज क्या कर सकते हैं वो सोचें और शुरू करें। ठीक है सर, थैंक यू सो मच, आपने ज्वाइन किया, थैंक यू समी, आपने हमें ज्वाइन किया, और जो लोग हमें सुन रहे थे, कल इंशाल्लाह हम वापस आएंगे, और जाने से पहले लेट्स एक काम कर दीजिएगा कि ये वाली वीडियो भेज दीजिएगा हमदर्द भाई को, आखिर में जो मैंने पैशन डिस्क्राइब किया है उसकी क्लिप बनवा दीजिएगा उनसे, और भी अगर कोई जगह पे मैंने जैसे इफ्तिखार को समझा रहा था तो वो वाली जो क्लिप है वो भी क्लिप करा के टाइटल बनवा के उसी के लगा। ठीक है, जाने से पहले हम एक दफा कमेंट सेक्शन की तरफ चले जाते हैं। पहला क्वेश्चन आया, हाउ टू ज्वाइन, सो देयर इज अ ग्रुप कॉल्ड $100 वर्चुअल असिस्टेंट ट्रेनी और $100 वर्चुअल असिस्टेंट, you can join that group and from there you will just do the steps again, like description mein likha hua hai, okay description mein bhi likha hua hai, aap us group ke link ke upar click karke join kar sakte hain. Amir Lakhani, I will invest 100 million. Zubair, Samir la bhai agar sasta mobile chahiye to main le dunga. Samir la bhai le, आपके तो मोबाइल में आना शुरू हो गया। चलिए समीउल्लाह भाई अपना मैसेज ये सर्च कर लेगा, इनको जुबैर जहूर अहमद को फेसबुक पे, ये आपको मोबाइल ले लेंगे। कौन सा क्वेश्चन भाई, इकबाल क्या कह रहे हैं? बस मैं एहसन भाई से पूछ रहा था, एहसन भाई आपका आज का एक्सपीरियंस कैसा रहा? अच्छा, एक मिनट में एक दफा ये सारे क्वेश्चन ले, एक वीक इसी तरीके से करना पड़ेगा और उसमें से एक एक दो दो लोग रोजाना शायद मिल जाए, तो फिर जाके एक 10 लोगों का ग्रुप बनेगा जो कि जिनका इंटरनेट का प्रॉब्लम नहीं हो, कंप्यूटर का प्रॉब्लम नहीं हो, लाइट का प्रॉब्लम नहीं हो, इंग्लिश सही बोलते हो, इंग्लिश सही सुनते हो, समझते हो, तो स्टार्ट में तो कोशिश की थी कि इसको स्पेसिफिक इंग्लिश के ऊपर रखें और टॉपिक से ना हटें,
लेकिन आहिस्ता आहिस्ता चलते चलते काफ़ी सारे लोगों को आवाज़ नहीं आ रही थी, तो वो थोड़ा सा चेंज हो गया। इससे पहले जब मैं लाइव जा रहा था तो ये वाली प्रॉब्लम्स नहीं आ रही थी, जो आज प्रॉब्लम आ रही है। शायद आज हो सकता है कि सबका इंटरनेट ख़राब चल रहा है, क्योंकि वो जॉन्ग की डिवाइस भी उसकी बंद हो रही थी बार बार, और इफ्तिखार भाई का भी इंटरनेट थोड़ा मसला कर रहा था, और एक यावर का शायद प्रॉब्लम कर रहा था, इफ्तिखार भाई का शोर प्रॉब्लम था। शुरू में एक आध दफा इंटरनेट उनका बंद हो गया था। अच्छा, मेरा एक्सपीरियंस में 8 से 9 बजे से लेकर 11 बजे तक इंटरनेट थोड़ा खराब चलता है, क्योंकि मैं भी डेटा यूज करता हूँ तो बिल्कुल ब्राउजिंग भी नहीं होती, व्हाट्सएप भी नहीं आ रहा होता। फिर 11 बजे के बाद शायद इस टाइम में थोड़ा प्रेशर ज्यादा होता है, या ये जोंग वाले कुछ ड्रामा करते हैं, तो फिर उसके बाद सही हो जाता है 11 बजे के बाद। लेकिन 11 बजे 9 से लेकर 11 तक बहुत स्लो चलता है। ये आज इंटरनेट की जो प्रॉब्लम आई है वो मुझे 7 बजे वाले शो में इतनी ज्यादा नहीं आ रही थी, आती थी लेकिन इतनी ज्यादा नहीं आती थी कि सबके साथ ही प्रॉब्लम हो कुछ ना कुछ। हाँ, लेकिन तो ये किसी और दिन भी ट्राई करके देख सकते हैं। 9 से 11 पीक टाइम होता है, कुछ भी कर ले इंटरनेट खराब ही आएगा। अच्छा, आप सुबह उसकी टाइमिंग कब रखे ऑन भाई और दानिश भाई की क्लास की? ऑन भाई और दानिश भाई से पूछ लें, वो क्या टाइम रखना चाहते हैं, किसी भी वक्त अनाउंस कर दें। आपके अगर सजेशन होगी तो ये शाम में 6 से 7 या 5 से 6। नहीं, सुबह कराएं, सुबह 9 बजे करा दें ऑन की क्लास। एक सुबह सुबह जब ऑन के पास टाइम हो। अभी 11 बजे वाली क्लास उसकी ख़त्म मैं नहीं करना चाहता, मैं उसको कन्वर्ट करना चाहता हूँ, या उसी को कन्वर्ट कर दो, 11 बजे वाली क्लास को वर्चुअल असिस्टेंट की क्लास बना। ठीक है, हम डिस्कस करते हैं दानिश भाई से कि दोनों को इजीली ज्वाइन कर सकें टुगेदर, तो फिर इंशाल्लाह कल मैं देख लूंगा जो लोग इस कोर्स में आए थे तो उनके अलावा फिर जो रहेगी उनको फिर दूसरी क्लास में ले लेंगे इंशाल्लाह। दानिश और कौन साथ पढ़ाएंगे या अलग अलग पढ़ाएंगे? एक टीचर होगा, एक उसका असिस्टेंट। अच्छा, मेरे ख्याल में तो अलग अलग पढ़ा सकते हैं दोनों। एक में एक साथ रख लेते हैं, फिर अगले में बहुत सारे और निकल जाएंगे और थोड़ा सा यूज्ड टू हो जाएंगे। ठीक, फिर हम आगे तक। ठीक है, एहसन को सवाल पढ़ लें और जवाब दे लें। ठीक है, मैं जा रहा हूँ। खुदा राणा ने लिखे हैं, हाउ टू जॉइन विद यू लाइव ट्रांसमिशन याना। There is a link in the description. You can join that group, and then you can become a part of virtual assistant course or program. Facebook user, how to join you again? Just click on the group link. Again, click on the link which is mentioned in the description, and then you can join it. I will start a business. I wish you all the very best. Arbaz, I will invest in tech related startup. Thank you for sharing it. Rishan, I will start construction related business. Okay. Please add me. I want join today's class. Mohammed Danish Khan, if you would like to join the class, there is a link in the description. You can join that group and then you can become a part of or become a member of virtual assistant course. Mama Shazim, if I have $1 million in my account, I will invest in property, real estate business, buy businesses, except to build businesses like grocery store, pharmacy, hospitals, educational institute. Okay. Rizwan said, if I have $10 million, I'm going to establish an organization, institution for the people around Pakistan to learn digital skills and try to make Pakistan a hub of digital media marketing and SEO marketing. Rizwan, there are a lot of courses available on digital skills and as well as digital media marketing on Udemy,
कुर्सियाँ एंड देयर एंड इफ यू वुड लाइक टू टारगेट फॉर एग्जांपल पाकिस्तानी कम्युनिटी और पाकिस्तानी बिजनेसेस देन देयर आर लॉट ऑफ कोर्सेज अवेलेबल इन उर्दू एंड इंग्लिश बोथ इन अदर वेबसाइट एज वेल आई डोंट रिमेंबर एग्जैक्टली द नेम ऑफ द वेबसाइट बट इफ यू सर्च ऑन गूगल यू विल डेफिनेटली फाइंड द कोर्सेज रिजवान कल 4 बजे की क्लास इकबाल ट्रेनर की ज्वाइन कर लें और अगले हफ्ते से फिर जो कोर्स दोबारा होगा वो ज्वाइन कर लें और आप जिस तरह से हम व्हाट्सएप के ऊपर पूरी यूनिवर्सिटी बनाने जा रहे हैं इस तरह आप भी बना सकते हैं। आपको ज़रूरत नहीं है कि आप $10 million लगा के अपनी इस्टेब्लिश करें, आप कुछ भी ना लगा के अपना टाइम सबसे एक्सपेंसिव चीज़ होती है, $10 million नहीं होते। $10 million होंगे भी तो सिर्फ आप लोगों का टाइम खरीदेंगे, प्रॉपर्टी नहीं चाहिए होती। स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी मस्जिद लाइब्रेरी सब फ्री हैं, वहाँ जाके आप पढ़ा सकते हैं। उसके अलावा फेसबुक यूट्यूब भी फ्री है, वहाँ भी पढ़ा सकते हैं। तो किसी का इंतज़ार ना करें कि 10 करोड़ रुपये आएंगे तो कुछ करूँगा, आज से भी शुरू कर सकते हैं। उसके लिए सिर्फ अपना टाइम देना शुरू करते हैं, सब कुछ हो सकता है। रिजवान को मैं बहुत साल से जानता हूँ, देख रहा हूँ, तो कम से कम आप रिजवान को, मेरा दावत है कि रिजवान अकमरम को जो है ना ट्रेनिंग वाला या ट्रेनर अपना नाम करना चाहिए और आए और जो हम जिस तरीके से व्हाट्सएप पे पढ़ा रहे हैं आप लोगों को पैसे चार्ज करें। ये जो कोर्स एहसन पढ़ा रहे हैं ये यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री पढ़ा हुआ है मेरा कोर्स, आप वो कोर्स लोगों को पढ़ाना शुरू कर दें और उसके 500 रुपये चार्ज कर लें, लोग खुशी से दे देंगे आपको। अगर आपने 20 लोगों को पढ़ाया तो आपके 10,000 रुपये बनेंगे एक हफ्ते के, एक महीने के 40,000 रुपये बन जाएंगे। आप आराम से 40,000 रुपये कमाएं और लोगों को शुरू कर दें। लोग कहाँ से मिलेंगे? लोग आप हमारे ग्रुप में जाएं, वहां से लोगों को सेलेक्ट करें और उनसे रिक्वेस्ट करें और वो आपके पास आ जाएंगे, नो प्रॉब्लम। तो लोग मिल जाएंगे और आप पढ़ाना शुरू करें और इंतजार ना करें कि 10 करोड़ आएंगे तो कुछ करूंगा, ये मेरी रिक्वेस्ट है। हाउ टू ज्वाइन, देयर इज नो लिंक, देयर इज अ लिंक इन द डिस्क्रिप्शन व्हिच यू कैन क्लिक एंड देन यू कैन ज्वाइन। राहीन फातिमा, आई वुड I have established Human Resource Academy of Pakistan to train all professionals starting from shippers, office boys, bases, shopkeepers, businesses to executives how to be effective and act as a professional in life. Raheen, हमने दानिश को recruit किया है इस काम के लिए। हम 250 million लोगों के लिए एक Human Resource Academy बना रहे हैं और हम 250 million लोगों के लिए 50 से 100 किताबें बनाएंगे, वेब ट्यूटोरियल्स बनाएंगे हर आदमी के लिए, स्वीपर बिजनेसमैन शॉपकीपर मेसन, एग्जैक्टली यही चीज़ हम करने जा रहे हैं। तो आप जो हैं दानिश को असिस्ट करें और दानिश के साथ ज्वाइन कर लें और आपके अब्बू इजाज़त दें तो पार्ट टाइम हमारे पास आप जॉब भी कर लें। आपकी उम्र सिर्फ 12 साल है और अगर आपके एम्बिशन इतने अच्छे हैं तो मुझे उम्मीद है कि जब तक आप 18 की होंगी तो आप कंपनी की हमारी CEO भी बन चुकी होंगी इस प्रोजेक्ट की। तो आप इसको ज़रूर ज्वाइन करें। आई एम सो हैप्पी कि आपको इतना अच्छा आइडिया आया है और आप इसको ज्वाइन करें। और मुझे नहीं मालूम राहीन सुन रही हैं या नहीं सुन रही, राहीन से मैं चाहूँगा कि वो दानिश के साथ इस प्रोजेक्ट पे काम करना शुरू कर दें हमारे साथ। हम इस हफ्ते, मैंने इनको कल बोला है कि आप 3 लोग रिक्रूट करें पहले फेज में, फिर 2 हफ्ते बाद फिर 3 वो लोग रिक्रूट करें। तकरीबन 40-50 लोगों की टीम बन जाएगी इनकी जिसको ये काम करेंगे। तो आप दानिश के साथ ज्वाइन करें और इस पर काम करना शुरू कर दें। काइंडली हमदर्द भाई इस क्लिप को कट के राहीन को भी भेज दीजिए और मुझे भी भेज दीजिए और दानिश को भी भेज दीजिए और पब्लिश भी कर दीजिए। शाहरुख सर, आई विल क्रिएट जॉब्स टू और ट्राई टू गिव सेम आइडिया फ्रॉम वेयर आई कैन अर्न, अदरवाइज आई विल स्पेंड ऑन एजुकेशन सिस्टम टू एजुकेट देम और गिव लोन्स टू स्टार्ट देयर ओन स्मॉल सेटअप। ओके, सो देयर आर लॉट ऑफ कंपनीज एंड बैंक्स अवेलेबल फ्रॉम व्हिच यू कैन take loans as well as regarding the education there are a lot of free or lot of instead of saying lot of I would say there is a huge university online available which is Khan Academy. You can just go there and learn anything. Urdu mein jawab de do fir uski clips banwa lena jaake logon ke sawal aur unke urdu mein jawab ki videos jama ho jaye tumhare apne channel se. इंग्लिश में पढ़ दो, ट्रांसलेट करो और फिर उसको जवाब उर्दू में, फिर मैं भी दूंगा। इसी तरह से एक क्लिप बन जाएगी तुम्हारी, एक क्लिप बन जाएगी मेरी। ठीक, तो शाहरुख ने लिखा है कि अगर मेरे पास 10-15 करोड़ रुपए हो तो मैं अपनी एजुकेशन सिस्टम पे खर्च करूंगा और लोन्स प्रोवाइड करूंगा स्मॉल कंपनीज को।
तो शाहरुख, इस बैंक्स और कंपनीज अवेलेबल हैं पाकिस्तान में जो लोन्स ऑलरेडी प्रोवाइड करती हैं, और एजुकेशन सिस्टम में चेंज लाने के लिए मेरा ख्याल है पैसों की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ का दौर ख़त्म हो रहा है और वेबसाइट्स ऑनलाइन अवेलेबल हैं जहाँ से आप एजुकेशन सीख भी सकते हैं और लोगों को बता के उनको भी इनरोल करा सकते हैं ऑनलाइन क्लासेस में। जैसे खान अकेडमी एक अवेलेबल है, कोर्सिया पे कोर्सेज अवेलेबल हैं। खान अकेडमी पूरी एक तरह की यूनिवर्सिटी है जहाँ पे आप सारे सब्जेक्ट, कोई सी भी क्लास हो, किसी भी स्टैंडर्ड के कोई सा भी सब्जेक्ट आप पढ़ सकते हैं और उसमें इनरोल्ड हो सकते हैं। सर, आप कुछ ऐड करना चाहते हैं? जी, शाहरुख कह रहे हैं कि मैं जॉब्स क्रिएट करूंगा और ट्राई टू गिव सम आइडिया फ्रॉम वेयर आई कैन अर्न, अदरवाइज आई स्पेंड एजुकेशन सिस्टम। तो शाहरुख, आपको शाहिद जोया की वीडियोस देखनी चाहिए, आज़ाद चायवाला की वीडियोस देखनी चाहिए, इंटरनेशनल जो जॉब की कम लोग और देने वाले हैं उनकी वीडियोस देखनी चाहिए, और वो वीडियोस यूट्यूब पे आप डालना शुरू कर दें। शाहिद जोया 2 साल में लाखों लोगों को हेल्प कर चुके हैं, 5,000 फैक्ट्रियां लगवा चुके हैं, तो आप क्यों नहीं लगवा सकते? आप भी लगवा सकते हैं, और उनका अठन्नी भी खर्च नहीं हुई, बल्कि अब तो यूट्यूब उनको पैसे देता है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि बजाय इसके कि आप इंतज़ार करें कि मैं विल विल नहीं करेंगे, आज से 1 घंटा रोज आप काम शुरू कर दें, और आज से जब आप करना शुरू करेंगे तो कुछ साल में आप देखेंगे कि आपके काम का असर आना शुरू हो गया है। याद रखिए कि 20 साल का बच्चे को 20 साल लगते हैं बनने में, इसी तरह 5 साल का प्रोजेक्ट, पुराना प्रोजेक्ट जो है उसकी क्रेडिबिलिटी ज़्यादा होती है, और उसी को टाइम लगता है, मेहनत लगती है कुछ भी शुरू करने में। मेरी वॉल के ऊपर एक कोर्स पड़ा हुआ है कि किसी भी दुनिया के प्रॉब्लम को इंटरनेट से कैसे सॉल्व कर सकते हैं फ्री में। ये फ्री कोर्स है, यूडेमी पे पढ़ा हुआ है, यूट्यूब पे पढ़ा हुआ है, आप जाके उसको काइंडली कोर्स कर लीजिए। उसमें स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है कि किस तरीके से आप हेल्प कर सकते हैं लोगों की, बजाय इसके कि आप इंतज़ार करें कि पैसे आएंगे तो कुछ करो। जी, ऐसा ठीक है, थैंक यू सर। मोहम्मद शादीम, टीम माई 3 पैशंस आर ट्रैवलिंग, बाइंग ऑल लग्जरी फॉर मी एंड फॉर माई फैमिली टू बी अपडेटेड विद ऑल द लेटेस्ट कार्स। चलिए, शुक्रिया, आपने अपने पैशन बताए। लक्ष्मी, अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। जी वालेकुम सलाम, वुड यू लाइक टू अलाउ मी टू ज्वाइन? जी लक्ष्मी बलाज भाई, आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। आई याद रहा, आई वॉन्ट टू ज्वाइन, सेम डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लीज आप उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। फैसल, हाउ आई ज्वाइन? आई ऑल्सो वॉन्ट टू ज्वाइन दिस कन्वर्जेशन। पहले आपको व्हाट्सएप जो हमारा ग्रुप है उसका मेंबर बनना पड़ेगा, उसके बाद आप हमारे साथ लाइव आ सकते हैं। प्लीज स्टे जी, आप बिल्कुल आ सकते हैं, लेकिन आप पहले ग्रुप के मेंबर मिल जाएं, उसके बाद हम आपको मौका देंगे हमारे साथ स्ट्रीम यार्ड पे ऑनलाइन आने का। नहीं फातिमा, इन फ्यूचर एवरीथिंग विल बी ऑटोमेटिक सो दे कैन लूज देयर जॉब। अच्छा, रहीम फातिमा, वो रहीम को ऑफिस जवाब। बॉयज में। अच्छा जी, हाँ जी, आप सर आप कुछ ऐड करना चाहेंगे इसमें? रहीम ने कहा था सईद ज्वाइन कहाँ से कर सर? देर इज बोलेंगे सर, डिस्क्रिप्शन में लिंक लिखा हुआ है, आप उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। मैं एक बार चेक भी कर लेता हूँ, वैसे डिस्क्रिप्शन में लिंक। सईद जो है उनको ये व्हाट्सएप के ग्रुप में शामिल है, मुझे नहीं मालूम है अंदर, हो सकता है कि उन्होंने वर्चुअल असिस्टेंट की क्लास ज्वाइन करने के बजाय इंटरव्यूअर की क्लास ज्वाइन की हुई हो, उसकी क्लास नहीं हुई है अभी तक, तो जैसी उसकी क्लास होगी तो वो भी अनाउंस कर देंगे। उसके ऊपर टाइम सेट नहीं हुआ है अभी तक कि कितने बजे अनाउंस करेंगे और कौन पढ़ाएगा, होपफुली कल हो जाएगी या आज हो जाएगी। शहजादुल हसन को गूगल करना बता दें, मुझे दे। अच्छा, इसका जवाब ये है कि वर्टिकल फार्मिंग के लिए हमारे ग्रुप स्टार्ट हो रहे हैं एग्रीकल्चर के लिए, आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी पाकिस्तान के नाम से एक ग्रुप बना हुआ है फेसबुक पे, उसको ज्वाइन कर लें। जैसी इनफ वॉलंटियर्स और लोग आ जाएंगे तो हम उसकी क्लास शुरू कर दें। अच्छा जी, शहजाद हसन को मुझे नज़र नहीं आ रहा कमेंट,
मैं गूगल करना आपको बता देता हूँ कि कैसे आप गूगल यूज़ कर सकते हैं। कैन यू सेंड मी अ लिंक खान अकेडमी ओके तो तुम लगा दो बैनर में लिख के जी। यहाँ पर आप आएंगे गूगल पे मैं स्क्रीन शेयर करके दिखा भी देता हूँ। यहाँ पर आप लिख दें खान अकेडमी खान अकेडमी से सर्च करेंगे तो पहली वेबसाइट khanacademy.org आ जाएगी जिस पे आप क्लिक करके यहाँ पे साइन अप भी कर सकते हैं एज अ लर्नर टीचर और पेरेंट्स। और मैं आपको लिंक भी पेस्ट कर दूंगा। I want to establish an institute where we can educate technology for free. मैं इसका जवाब देता हूँ कि आप हमारी जो 4 बजे की क्लास है उसको ज्वाइन कर लें और व्हाट्सएप पे जो हम यूनिवर्सिटी बना रहे हैं ऑनलाइन वो उस तरह से आप भी बना लें और स्ट्रीम यार्ड को यूज़ करते हुए फेसबुक को यूज़ करते हुए एक मिक्स चीज़ बना के खड़ी कर लें। यूट्यूब को यूज़ करें फेसबुक को यूज़ करें स्ट्रीम यार्ड को यूज़ करें व्हाट्सएप को यूज़ करें और ये एवोल्यूशन है एजुकेशन का। जिस तरीके से अगर ज़िया भाई 20 साल 25 साल पहले अगर ये काम कर रहे होते जो आज भी आई इसी में उन्होंने 1.5 साल पहले शुरू किया है बल्कि अब शुरू किया है उन्होंने। ज़िया भाई को मैंने रिक्वेस्ट की थी कि आप स्ट्रीम यार्ड यूज़ करें 2 हफ्ते पहले वो जूम पे क्लासें बढ़ाना चाह रहे थे तो मैंने उनको रिक्वेस्ट करी कि आप स्ट्रीम यार्ड पे चले गए। वो स्ट्रीम यार्ड पे चले गए। अब आप देखें कि जो काम वो अगले 1 साल में करेंगे अगर वो 25 साल पहले कर रहे होते तो आज पाकिस्तान में शायद कोई जाहिल नहीं होता। लेकिन आप उनके फॉलोअर हैं आप उनके तरीके को फॉलो करें इस टेक्निक को फॉलो करें कि आप भी ऑनलाइन क्लासेस शुरू कर दें। इंतज़ार किस चीज़ का कर रहे हैं? आई वॉन्ट टू स्टैब्लिश जस्ट स्टार्ट शुरू हो जाए। और इस वीडियो के अंदर बहुत सारे हमने तरीके बताए हैं प्लस आप क्लास ज्वाइन कर लें कि हम किस तरीके से अपनी पढ़ाना शुरू कर सकते हैं। हमारा पूरा कोर्स है आप उसको लें फ्री है आप आज कर लें। ठीक है सर एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है इसमें सॉरी आपने ऐड किया था ये सवाल मैं जवाब देना चाहूँगा। हमारी वेबसाइट के ऊपर काम करें रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट होता है एरर आ जाता है नॉट वर्किंग या सिर्फ मुझे कोडिंग नहीं आती। हर इंसान में कोई ना कोई कमज़ोरी होती है तो मेरी कमज़ोरी है कि मैं मुझे कोड लिखना नहीं आता। मैं मुझे जो मेरे पास जो लोग हैं काम करने वाले हैं जो कोडर हैं मुझे उनको बताना पड़ता है ऐसे नहीं करो ऐसे करो ऐसे नहीं करो ऐसे करो। और कोडर को भी जो मेरे दिमाग में चीज़ है वो पूरी नज़र नहीं आ रही होती तो मैं उनको एक चीज़ बताता हूँ वो कुछ करते हैं फिर 5 प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो ये जो वेबसाइट है ये एक दिन में बन जानी चाहिए थी लेकिन अभी तक नहीं बनी है। आज हमने फिर आज एक्चुअली वो तकरीबन ठीक हो गई है लेकिन अभी भी उसमें काम बाकी है तो हम कोशिश कर रहे हैं। मैं सीख भी कर रहा हूँ कि कोई अगर कोई बंदा कोड इग्नाइटर का हो जो हमारे पास ऐसा जॉब आना चाहे तो आ जाए। हम इसको फुल टाइम एक बंदा रखना चाहते हैं इस प्लेटफॉर्म के। I am a CCA finalist now. QuickBooks and other accounting software. How can I get accounting work online? अगर आप ACCA finalist हैं तो आप बहुत सारी ऑनलाइन वेबसाइट्स पे अप्लाई कर सकते हैं जहाँ पे आपको बहुत आराम से बहुत अच्छी अकाउंट से रिलेटेड जॉब ऑफर हो जाएगी या आप एज अ फ्रीलांसर उनके लिए काम कर सकते हैं। अमेरिका में नॉर्मली 1000 से $1500 लोग टैक्स फाइल करने के लिए पे करते हैं और अगर आप उनकी हेल्प करेंगे टैक्स फाइलिंग के अंदर या अकाउंट से रिलेटेड जी टैक्स फाइलिंग $100 से शुरू होती है 50,000 तक जाती है जी $100 से स्टार्ट भी है। कुछ वेब जगहों पे बोर्ड वगैरह जो है वो मिनिमम $1000 $800 तक का देखा है तो मैंने इसलिए शेयर कर दिया। वहाँ पे अप्लाई करें ताकि जल्दी आपको जो है वो काम वगैरह वहाँ से मिल जाए। How can I teach online maths, O levels and Chinese language, Korean language? अच्छा अशरफ साहब मुझे आपके सवाल से ये समझ आ रहा है कि आप सिखाना चाहते हैं लोगों को मैथ्स O levels,
चाइनीज लैंग्वेज एंड कोरियन लैंग्वेज, बड़ी यूनिक स्किल्स हैं आपकी और काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो लोगों ने लिखे उसमें से मुझे काफ़ी अच्छा लगा आपका सवाल। आप बहुत आसान तरीके हैं, आप सबसे पहले जो लोग सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारे फेसबुक के ग्रुप्स बने हुए हैं जो चाइनीज लैंग्वेज पढ़ा रहे हैं या जो लोग सीखना चाहते हैं उनके, मेरा ख्याल है आप उन ग्रुप्स पे अपनी सर्विसेज बेच सकते हैं, सेल कर सकते हैं और उनको ऑनलाइन स्ट्रीम यार्ड या जूम पे जाके पढ़ा सकते हैं। सेम गोज फॉर द मैथ्स एंड ओ लेवल्स। और जब तक आपको लोग नहीं मिलते उस ग्रुप से जो आपके काम को, जो आपसे ये सब सीखना चाहते हो, जब तक आप खुद ही अपनी वीडियोस बनाना शुरू कर दें और उसको डिफरेंट ग्रुप्स में सर्कुलेट करें, अपलोड करें, तो वहाँ से भी लोग आपको जब देखेंगे कि हाँ आपको वाकई आपकी ये स्किल्स हैं और आप ये कर सकते हैं, तो लोग आपसे खुद ही कॉन्टैक्ट करना शुरू कर देंगे। सर आप कुछ ऐड करना चाहते हैं? आपको माइक है, म्यूट है। 4 बजे वाली जो हमारी क्लास है उसमें ज्वाइन कर लें कि ऑनलाइन कैसे पढ़ाते हैं। अगर आप $5 या $500 भी चार्ज करते हैं एक क्लास पढ़ाने के एक हफ्ते के और 10 स्टूडेंट को पढ़ाते हैं तो आपके ₹5,000 पर घंटा बन जाता है एक हफ्ते के। तो अगर आप शुरू कर दें इस तरीके से तो बहुत सारे लोगों को आप ज़्यादा लोगों को पढ़ा सकते हैं। और बहुत सारे लोग स्ट्रीम यार्ड की जगह जूम को यूज़ करते हैं। मैं आपको यहाँ क्लियर कर दूँ कि जब आप स्ट्रीम यार्ड पर पढ़ाएंगे तो ज़्यादा कस्टमर आपके पास आएंगे क्योंकि आप मशहूर होते जाएंगे और जो भी स्टूडेंट आएगा वो उस वीडियो को शेयर करेगा। जैसे इस वीडियो को वो लोग सारे शेयर करेंगे जिन्होंने देखी इनको कोई फ़ायदा हुआ, तो उससे आपकी वैल्यू लोगों को पता चलेगी कि अच्छा पढ़ाता है या ख़राब पढ़ाता है, तो वो आपको ज़्यादा पैसे देंगे। जबकि लोग ये समझते हैं कि अगर हमने फ्री में पढ़ाया तो लोग पैसे कम देंगे, ऐसा नहीं है। सही, चलिए ये एक आखिरी हम कमेंट ले लेते हैं सर के लिए। सर ने अपना टाइम दिया और हमें अल्लाह को दुनिया व आखिरत की कामयाबी अता फरमाया। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप इतनी देर हमारे साथ रहे। जाने से पहले अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो प्लीज़, वरना हम इस सेशन को एंड करते हैं। जाने से पहले कुछ नहीं कहना चाहते, एक और रिक्वेस्ट आ गई है, अपनी वेबसाइट में कस्टमर सर्विस स्किल भी ऐड कर दें। जी बिल्कुल, अभी स्किल का ऑप्शन नहीं है हमारी वेबसाइट पे, कोई भी स्किल का ऑप्शन नहीं है। तो जैसे ही साइट पे बटन आएंगे स्किल्स के वो भी डलवा देंगे, उसमें आपको ऑप्शन देंगे कि आप स्किल्स ऐड कर सकेंगे, या फिर आप मुझको इनबॉक्स भी कीजिएगा फेसबुक पर जाके। मैं हो सकता है आपको ही कहूँ कि आप रोज़ाना की आधा घंटे की टेस्टिंग कर दिया करें, 1 घंटे की टेस्टिंग कर दिया करें। और अगर आप कस्टमर सर्विस में आना चाहते हैं, हमें कस्टमर सर्विस रिप्रेजेंटेटिव हायर करना है जो कि एम्प्लॉयर और एम्प्लॉई के बीच में एक गैप का फिल करेगा जब तक सॉफ्टवेयर रेडी नहीं हो जाता। तो हम चाहेंगे कि जो लोग हायर करना चाहते हैं लोगों को, उनसे आप बात करेंगे। ये जॉब ये है कि उसमें लोगों से बात करनी होगी, फिर आप अपने पास जो 6-7 हज़ार लोग हैं उनमें से कोई बंदा निकाल के देंगे, इसको रख लो, शादी वाली मासी बन जाएंगे आप, लेकिन वो नौकरी वाली मासी बनेंगे। अच्छा जी, वर्चुअल असिस्टेंट की रिक्वायरमेंट क्या है? वर्चुअल असिस्टेंट की रिक्वायरमेंट है कि कंप्यूटर हो, व्हाट्सएप हो, इंटरनेट हो, शोर ना हो घर में, और आप नौकरी कर सकते हैं। अच्छा जी, हाउ ऑनलाइन लर्निंग कैन बी इम्प्रूव्ड एंड हाउ इट कैन बी रीच टू इंटीरियर सिंध वेयर बेसिक इंटरनेट फैसिलिटी इज नॉट देयर। उबैद भाई, बेसिक इंटरनेट फैसिलिटी तो हर जगह मौजूद है, ऐसी तो सिंध में कोई जगह मुझे नहीं मालूम जहाँ बेसिक इंटरनेट की फैसिलिटी ना हो, तो वो कौन सी जगह है मुझे नहीं मालूम। सबसे आसान तरीका इन्होंने बताया कि खान अकेडमी है, आप खान अकेडमी को लोगों को इंस्टॉल करवा दें, वो ऑफलाइन भी चल जाती है, ऑनलाइन भी चल जाती है, सबसे आसान तो वो है। अब अगर किसी को सिंधी नहीं और इंग्लिश नहीं आती, तो पैदा हुए थे तो सिंधी भी नहीं आती थी, 2-3 महीने में उनको इंग्लिश टूटी फूटी आना शुरू हो जाएगी और वो सीखना भी शुरू हो जाएंगे। ऐसा हो नहीं सकता कि वो ना सीखें अगर आप उनको ऐप डाल दें उनके पास। तो दूसरा ये कि आप जिस तरह से हम ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं आप उसको ज्वाइन करें। 9 बजे रोज़ाना हम डिजिटल सिंध की क्लास करते हैं, आज मुझे नहीं मालूम कि क्यों नहीं हुई। ज़फ़रुल्ला भुट्टो और इमरान करते हैं उसको, आप उसको ज्वाइन करें और उसके अंदर अपने आइडियाज़ दें, उनके साथ सिंधी में ही होती है वो, सिंध के लोग होते हैं ज़्यादातर सारे, क्योंकि सिंधी में सब कुछ होता है। तो आप उसको ज्वाइन कर लें और देख लेंगे किस तरीके से उनके साथ आप
कोलैबोरेट कर सकते हैं। ग्रुप भी बना हुआ है डिजिटल सिंध ट्रेनिंग, उसको ज्वाइन कर लें और उसके अंदर जाके आप अपने आइडियाज पेश करें लोगों से साथ मिलकर। अच्छा जी, बाकी मैं थक गया हूँ, तो बाकी जितनों के सवाल हैं वो हज़रत गूगल के पास जाके कर दें, मामू गूगल के पास जाएं, मामू गूगल पर सवाल लिखें, आपको बहुत सारे जवाब आ जाएंगे। वीडियो पे क्लिक करें, वीडियोस आ जाएंगे रिलेटेड और आप अच्छे चल जाएंगे। चलें जी, शुक्रिया आप लोगों ने हमें ज्वाइन किया और कुछ बनाएंगे फिर आपसे बात होगी। थैंक यू सो मच। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, आपको इसमें कोई ऐसी बात लगे जो कि दूसरों तक पहुंचानी हो, तो प्लीज़ इसको शेयर करिएगा ताकि और लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। थैंक यू।